में कप हमर सही झुराला पंखा कूलर के गर्मी न जाला घर में कप हमर सही झुराला कब गलती चलै है नंबर तेरा हमारी साइकिल बन के तैयार हो गई है। आइए आप सबको दिखाता हूँ। साइकिल हमारी बन गई है तो हम अब घर जा रहे हैं, आप देख सकते हैं। तो गाइस हम घर पहुंच आए हैं, अब देख सकते हैं। अब हम चल रहे हैं घर। हम फावड़ा भी बनवाएंगे, तैयार हो गया है, फावड़ा रख दिया है। अब हम चल रहे हैं। चल रहे हैं खाना खाने। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन ऑल पर प्रेस करें। आपको इसी तरह वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल इसी तरह वीडियो लाता रहेगा।